350 से 500 और 600 तक तकरीबन इसकी जो है क्वालिटी को देखते हुए इसकी प्राइस होती है। भाई कह रहे हैं जी कि माय क्वेश्चन इज़, सर आपका इंटरनेट और बैटरी ख़त्म नहीं होती क्या? बस आपकी मोहब्बत ऐसे ही रहे तो हमने इंटरनेट और जो है बैटरी को क्या करना है। आपका प्यार, आपकी मोहब्बत ऐसे रहे, इंशाल्लाह सब कुछ मैनेज हो जाता है। और मोबाइल जो मेरा है ये है तो काफ़ी पुराना, तो ये तकरीबन जो है ब्रदर 5 घंटे मैंने इसको देखा है। 5 घंटे अगर मुसलसल इंटरनेट यूज़ किया जाए तो 5 घंटे जो है ये मुसलसल जो है ये चल जाता है। भाई कह रहे हैं कि 1 से 2 मोर्टेलिटी रोज़ होती है, क्या ये नॉर्मल में कंसीडर किया जाए? भाई आप जो है ना पोस्टमार्टम करना भी सीखें, और जैसे जैसे बर्ड आता जाएगा तो जो हमारी मोर्टेलिटी स्टार्ट में होती है तो अपने भाइयों को इंशाल्लाह पोस्टमार्टम करना भी सिखाऊंगा, मेरा वादा है। और तमाम भाइयों से जो हमें फॉलो करते हैं देखते हैं तो इंशाल्लाह आपको भी जो है मैं पक्का डॉक्टर बना के ही छोड़ूंगा। आपको जो है मैं पोस्टमार्टम करना भी सिखाऊंगा और बताऊंगा कि पोस्टमार्टम में क्या क्या चीज़ें हमने देखनी है, कैसे हमने करना है और किस तरीके से हमने करना है। तो बाकी आप जो है मुझे, मैं कल आपको बोलूँगा जब आपकी कोई मोर्टेलिटी हो तो उसको फेंकना नहीं है। तो दिन में किसी भी वक्त आप जो है वो मुझे मैसेज करिएगा व्हाट्सएप पे, तो मैं मोर्टेलिटी को भी देखूंगा, मोर्टेलिटी की भी पिक्चर्स भेजिएगा और फिर आपको कहूँगा कि बर्ड को जो है वो खोल के मुझे बताएं, दिखाएं कि कैसे खोलते हैं, क्या खोलते हैं। वो भी मैं आपको जो है आइडिया एक बता दूंगा, या आपको मेरे पास वीडियो होगी मैं आपको वीडियो सेंड कर दूंगा कि स्टार्ट कहाँ से करना है, कैसे आपने जो है वो बर्ड को ओपन करना है, कैसे बर्ड का पोस्टमार्टम करना है, तो आपको आइडिया हो जाएगा। फिर मैं देख लूँगा कि आपके बर्ड को क्या मसला है। पहले आप ये बता दें मुझे कि आपके पास टोटल बर्ड कितने हैं। जितना बर्ड होगा फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपकी मोर्टेलिटी नॉर्मल है या नहीं है। एक तो मैं डेज भूल जाता हूँ क्योंकि मेरे पास भाई बहुत ज़्यादा होते हैं जिनके क्वेश्चन और मैसेजेस वगैरह आते रहते हैं। तो आप काइंडली अपने टोटल बर्ड्स बता दें और उसके साथ जो है अपना ये भी बता दें कि एज क्या है बर्ड की। फिर मैं आपको बताता हूँ ये नॉर्मल है या ये डिजीज़ की वजह से जो या कोई परेशानी है। आप ऐसे करिएगा कि अपने जो फ्लॉक है या अपना शेड है उसकी जो है एक छोटी सी वीडियो भी बना कर भेजिएगा। मैं वेंटिलेशन वगैरह सारी प्रॉपर देखूंगा आपकी। भाई कह रहे हैं कि इंटरनेट कितने हैं आपके यहाँ? ब्रदर में हमारे यहाँ जो है 2000 का जो पैकेज हम लगाते हैं, 1900 या 2000 का, तो उसमें जो है हमें मेरे ख्याल से 200 जीबी तक मिलता है फ्री इंटरनेट। 200 जीबी तक फ्री इंटरनेट मिलता है और वो 1800-1900 रुपये में। यार 23rd डे पे बहुत कम वज़न है आपका, बहुत कम वज़न है। और ये सारा उसी कॉक्सी की वजह से ही है। तो अगर 2-3 है तो फिर 4600 बर्ड में ये नॉर्मल है। इतनी परेशानी की ज़रूरत नहीं है। बस ये अच्छा ये उससे पूछ लेना था कि ये आपने जो है मेडिसिन कितने दिनों में इस्तेमाल करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। और दूसरा आप जो है फीसेस की मुझे पिक्चर भेजिएगा, मैं अपने भाई को बताऊंगा कि अभी नॉर्मल है या क्या सूरत हाल है। और बाकी इंशाल्लाह सुबह आपकी पोस्टमार्टम भी कराएंगे और सारा कुछ आपका देखेंगे। 5 GB 5G ओके जी, ओके 5G नहीं, हमारे यहाँ ब्रदर 4G है और 5G जो है वो तकरीबन लॉन्च होने लगी है। अब देखते हैं कि इस महीने होती है या अगले महीने तक होती है। अभी होनी है लॉन्च, अभी हुई नहीं है। जी वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू ब्रदर। आप तमाम दोस्तों को अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम करता हूँ जी। और आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है जी, चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया जी। तो जितने भी भाई हमें इस वक्त लाइव देख रहे हैं ब्रदर, आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कमेंट करके अपना जो है वो
कमेंट किया करें ब्रदर।